हाय गाइस, मैं बनाने जा रही हूँ होम रेमेडी आज, जो खांसी जुकाम में बहुत बेनिफिशियल है। इसे बड़े भी पी सकते हैं, इसको छोटे बच्चे भी पी सकते हैं 1 साल से ऊपर के। तो मैं आज अपने बेटे जो मेरा 1 साल के ऊपर का है उसके लिए बनाने जा रही हूँ, जिसमें मैंने 1 गिलास पानी और थोड़ा सा अजवाइन, उसके बाद थोड़ी सी हल्दी और 3-4 काली तुलसी के पत्ते जो मैंने एक सिल में जो बट्टा होता है उसमें रगड़ के और पानी में मिला दिया, जिससे उसका अर्क निकल सके और मिक्स हो जाए अच्छे से। इसको मैंने पकने के लिए रख दिया ढक करके। जब तक ये पानी आधा ना हो जाए तब तक इसको उबलने देना है। जब ये उबल के आधा हो जाता है उसके बाद ये रेडी हो जाएगा। तो 5 से 10 मिनट लगते हैं। उसके बाद मैंने हल्की सी काली मिर्च, ये मर्ज़ी है, आप डाल भी सकते हो और नहीं भी डाल सकते। बच्चे को दे रहे हो तो मत डालो, बड़े भी पी सकते हैं। और ये पक के आधा हो गया। अब इसको थोड़ा ठंडा कर लेंगे और इसको छान लेंगे, एक छलनी में छान लेते हैं। छलनी में छानने के बाद थोड़ा इसको ठंडा होने देते हैं रूम टेम्परेचर पे, और बाद में इसमें थोड़ा सा नमक मिला लेते हैं स्वाद के अनुसार। जी, मैंने अपने बेटे को भी दिया। इसको 3 से 4 चम्मच आराम से 1 साल के बड़े बच्चे तक पिला सकते हैं। 3 से 4 चम्मच बच्चे को पिला दो और थोड़ी देर कमरे में ही बैठे रहने दो, हवा नहीं लगनी चाहिए। और जो बचा लास्ट में वो मैंने पी लिया। एंड थैंक यू सो मच। अगर आपको जो भी अच्छा लगे तो लाइक, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब ज़रूर करना।